दोस्तों यह लड़का आईफोन को निकालकर उसमें डेयरी मिल्क चॉकलेट रख देता है और डेयरी मिल्क चॉकलेट के अंदर आईफोन को रख देता है। फिर यह अपने गर्लफ्रेंड के पास जाता है और बोलता है कि हैप्पी बर्थडे, यह लो अपना गिफ्ट। तब लड़की बोलती है कि चॉकलेट लाए हो तुम मेरे लिए, मैं कोई बची थोड़ी हूँ। फिर यह लड़का बोलता है कि मेरे पास पैसा नहीं था इसलिए चॉकलेट लेकर आ गया। तब यह लड़की बोलती है कि पैसा नहीं था तो चॉकलेट लेकर आओगे, मुझे नहीं चाहिए तुम्हारा गिफ्ट। फिर यह चॉकलेट को फेंक देती, फिर उसे भला बुरा कहने लगती है। तब यह लड़का उसे आईफोन निकाल कर देता है और बोलता है कि उसे खोलो। तो फिर जब जैसे उसे खोलती है तो उसमें चॉकलेट निकलता है। फिर यह बोलती है कि आईफोन कहाँ है। तब यह लड़का बोलता है तुम जो चॉकलेट फेंकी हो ना उसमें आईफोन है। लालची लड़की, तुम सब लड़की पैसा पर ही मरती हो।